मेरा नाम परविंदर सिंह है। मैं डिस्ट्रिक्ट फिरोजपुर का रहने वाला तो मैंने एलर्जी की बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम सी। तकरीबन 15 साल तो मैं अपने नक का ऑपरेट भी करवाया है सी। जैसे 2 साल मैंने रिलैक्स रहा पर उस तो बाद फिर होया तो एलर्जी जी कंटिन्यू मैं मोंटेरा एलसी जी गोली कंटिन्यू लै रहा सी पर मैंने कितों भी दवाई का फर्क नहीं पै रहा सी। मैं इस तो होम्योपैथिक दवाई काफ़ी ली, एलोपैथी ली, इस तो पहले आयुर्वेदिक होर भी बहुत ली है पर मैं पिछले मंथ 2023 के दूसरे महीने 27 ਨੂੰ ਡਾਕਟਰ ਸਾਹਿਬ ਆਏ ਸੀ। मैं उन्होंने तो शायद जो दवाई शुरू हुई थी तो मैं 1 महीने के ना तक कोई भी मैडिसन जी एलोपैथी मैं लगता से वो बिल्कुल बंद है मेरी। इस दवाई बिल्कुल सही है। मैं डॉक्टर साहब का बहुत धन्यवाद करना। थैंक यू।